दिवाली डेकोरेशन रंगोली के बिना अधूरी लगती है और दिवाली पर इतने बिजी होते हैं कि बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं होता रंगोली बनाने के लिए। तो इस बार मैं ले आई हूँ एक स्टेंसिल और उसमें आज ही कलर फिल कर लिए हैं। जिन कलर्स से भी हम इन्हें फिल करना चाहते हैं, फूल पत्तियों को हमने अपनी इच्छा अनुसार कलर्स लगा लिए हैं। सभी कलर्स के बुरादे मार्केट में इजीली अवेलेबल हैं, वो आ गए और इसमें हम अपनी चॉइस से फिल कर रहे हैं। ये रंगोली आज ही तैयार हो जाएगी और हम इसे आज तैयार करके कल इस पर लाइटिंग करके इस रंगोली का मज़ा ले सकते हैं। आई होप कि आपको ये रंगोली अच्छी लगेगी। और स्टेंसिल आप अभी नहीं लाए हैं तो अभी भी लाने का टाइम है, आप ला सकते हैं और कल स्टेंसिल से अपने घर में रंगोली बना सकते हैं। इस स्टेंसिल को हम जहां मर्जी वहां रख सकते हैं और सरकाकर उसके नीचे आराम से सफाई भी कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। विश यू ए वेरी वेरी हैप्पी दीपावली। वीडियो यदि अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब तो फ्रेंड्स बनता है।